ये रास्ते, ये वादियां और ये फिजा, न जाने ये हमको ले चले कहाँ, न जाने क्यों धुंधले हैं सब रास्ते। क्या पल दो पल का मिलना ही है लिखा, फिर क्यों हो गए ये फासले, फिर क्यों ना हो सके तुम मेरे। ये लम्हा जो थम गए दोनों जहां, न हो जुदा कभी तेरे मेरे दरमियां। ये लम्हा जो थम